So hello, what's up guys? Today we're gonna be talk about 20K gaming PC। ये 20K के अंदर एक बजट बिल्ड होने वाली है और इस बिल्ड को स्टार्ट करने से पहले आपको ये पता होना चाहिए हमें इसे किस तरीके से बिल्ड करना है। ये नहीं होना चाहिए कि हम 4 या 5,000 स्पेंड करके एक कोड टू डू ले लें और बाकी पैसे हम अपने ग्राफिक कार्ड पर स्पेंड कर लें। फ़र्ज़ करते हैं कोई बंदा ऐसा करता है तो वो अपने प्रोसेसर से यानी कि कोड टू डू से अपने ग्राफिक कार्ड की पूरी परफॉर्मेंस नहीं ले पाएगा, क्योंकि कोड टू डू अब उसकी ग्राफिक कार्ड की परफॉर्मेंस पर लिमिट कर रहा होगा। हमें इसमें थोड़ा सा बैलेंस बनाना होगा। हमें इस प्राइस रेंज में i5 सेकंड जनरेशन की तरफ जाना चाहिए। i5 सेकंड जनरेशन के अंदर हमें 3 प्रोसेसर देखने को मिलते हैं, i5 2400, 2500 एंड 2500K। अगर आप किसी बड़ी सिटी से ताल्लुक़ रखते हैं तो आपको 2500K ईज़िली मिल जाएगा, और अगर आप मेरी तरह किसी स्मॉल सिटी से ताल्लुक़ रखते हैं तो आपके लिए 2500K को ढूंढना मुश्किल है, क्योंकि ये बहुत ही रेयर प्रोसेसर है और बहुत कम मिलता है। मैंने इसे ढूंढने की बहुत ट्राई की मगर मुझे ये नहीं मिला। आपको ये मिलता है तो ठीक है, वरना आप i5 2400 बाई कर लें। 2400 ईज़िली अवेलेबल है ओवरऑल दी पाकिस्तान। ये आपको ईज़िली पाकिस्तान की हर सिटी में मिल जाएगा, मगर i5 2500K की परफॉर्मेंस बाकी दो प्रोसेसर से थोड़ी सी ज़्यादा है। अगर बात करें i5 2400 की तो ये आपको 4 कोर और 4 थ्रेड प्रोवाइड करता है, और इसकी बेस फ्रिक्वेंसी 3.10 गीगाहर्ट्ज़ है और मैक्स फ्रिक्वेंसी 3.40 गीगाहर्ट्ज़ है, और ये 6 MB इंटेल स्मार्ट कैश के साथ आता है। मेक श्योर आप अपना मदरबोर्ड, पावर सप्लाई और आपका केस एक साथ ही बाय कर लें। जब आप इन चीज़ों को सेपरेट बाय करेंगे तो ये आपको काफ़ी ज़्यादा प्राइस में मिलेंगी। ये सारी चीज़ें मुझे 7500 के अराउंड मिल गई। आपने इस बात का ध्यान रखना है कि आपने पहली शॉप से ये चीज़ें नहीं खरीद लेनी। जो सेलर आपको आपकी मार्केट में कम प्राइस में बेहतर चीज़ें प्रोवाइड करें आप उससे जाकर लें। आप अपना मार्केट घूमें, सारा घूमें, और फिर जो सेलर आपको कम प्राइस प्रोवाइड कर रहा है आप उससे लें। और अगर हम बात कर लें हमारी रैम और हमारी हार्ड डिस्क की, तो हम इसमें 6GB रैम DDR3 1600 मेगाहर्ट्ज़ और हम 320GB की हार्ड डिस्क यूज़ करने वाले हैं। कुछ लोग बोलेंगे कि हमें 8GB रैम यूज़ करना चाहिए था, मगर स्टिल हमारा बजट 20,000 है। अगर हम 8GB रैम यूज़ करें तो हमारा बजट 20,000 से अब चला जाएगा। मैंने 6GB रैम और 320GB हार्ड डिस्क एक साथ बाय की और ये मुझे 4500 रुपीज़ में पड़ी। अगर आप चाहो तो 160GB हार्ड ड्राइव के साथ जाकर 8GB रैम कर सकते हो। और अब हम बात करते हैं अपने ग्राफिक कार्ड की, जो है हमारा बजट किंग GTX 750 Ti। ये ग्राफिक कार्ड 2GB DDR5 मेमोरी के साथ आता है और DirectX 12 को भी सपोर्ट करता है। ये आजकल के जितने भी लेटेस्ट टाइटल हैं उन सब को 1080p पर इजीली चला लेगा। हम जो ग्राफिक कार्ड का वेरिएंट यूज़ कर रहे हैं वो MSI GTX 750 Ti सिंगल फ़ैन वेरिएंट है। अगर आप चाहें तो 500 रुपीज़ और पे करके आप डुअल फ़ैन वेरिएंट भी बाय कर सकते हैं। जहाँ तक मेरे पर्सनल ओपिनियन की बात है, डुअल फ़ैन से आपको बेहतर कूलिंग तो मिल जाएगी, मगर वो परफॉर्मेंस पर कोई ज़्यादा असर नहीं डालेगा, बल्कि परफॉर्मेंस पर कोई भी असर नहीं पड़ेगा। अगर आप ऐसा बंदा है जो दिन में 8-10 घंटे PC चलाएगा तो आप डुअल फ़ैन वेरिएंट बाय कर लें। GTX 750 Ti हमें 8000 में मिला। और अगर हम बात कर लें हमारी टोटल प्राइसिंग की, तो हमें आ रहा है ये PC एग्जैक्ट 20K के अंदर ही बन गया। अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ी बहुत और चेंजिंग कर सकते हैं, जैसे कि अगर आप 24,000 तक स्पेंड कर सकते हैं तो मैंने इसमें 700GB हार्ड डिस्क इंस्टॉल किया, एक 500GB की और एक 200GB की, और मैंने इसमें 8GB रैम यूज़ किया है क्योंकि मुझे एडिटिंग करनी होती है, गेमिंग करनी होती है। मगर स्टिल ये PC भी आपको काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस प्रोवाइड करेगा। और ये थी आज की वीडियो। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। और जहाँ तक बात है बेंचमार्क्स की, नेक्स्ट आने वाली वीडियो में मैं आपको इसके बेंचमार्क्स प्रोवाइड कर दूँगा।